गाड़ी बाटल ले आ रहा, एक गाड़ी जैसे कागज भिजा दिया, उनका 80,000 का माल फेंके चले आ रहा, उनका बैग में उठा के मैं क्या करूँ बोल आप चला जाओ गाड़ी के अंदर काम दे खाना करने का जल्दी काम बाड़ी में कहाँ लोग बांट कर रह दे रहे आ जा ये पूरे मॉडल धोया मैं सुबह में तो के पानी थोड़ा इधर साफ करा पूरा ऐसा था इधर भी मोटर में पूरा माटी फटी पूरा ले ले हाँ टंग चले गए हाँ टाकी गेट कहाँ थी ये टाकी मालूम वहाँ से इधर आ गए गेट अच्छी थी नहीं गया तो बाहर निकल गया था सब हाँ बाटला गए गेट अच्छी थी बाटला छोड़ यार गेट अच्छी थी सामान तो क्या तो सब निकल गया था बाहर तुम्हारा हाँ ये तेरा हो गया हाँ समझे जाके दुकानदार का शुक्र अदा करो टंकी चले गई पानी उसमें निकाल पानी उठता पानी अंदर उसके फिर गेट में से निकल गया तुम्हारे